मेरा नाम पांडुरंग कावलकर, इंदौर से। और मैं गवर्नमेंट जॉब में हूँ। और मुझे 4 साल पहले कफ का प्रॉब्लम हुआ था। कफ मतलब ऐसा कि उसमें ब्लैक स्पॉट भी मतलब बाहर आते थे ज़्यादा खकारने पर। तो वहाँ इंदौर में काफ़ी बड़े बड़े हॉस्पिटल में भी दिखाया है। और वो जो ट्रीटमेंट दिया था उन्होंने, वो ट्रीटमेंट से मतलब जब तक ट्रीटमेंट लो तब तक ठीक, बाद में फिर जैसे के वैसे। और जिससे मेरा हीमोग्लोबिन जो है वो 7 या 6 तक ही आ जाता था। तो हीमोग्लोबिन का मुझे मतलब आयरन की टैबलेट्स रेगुलर रूप में लेना पड़ती थी। तो जिसका मुझे मतलब जो चक्कर आने का प्रॉब्लम भी था इसके साथ में, तो वो उसके लिए बहुत आवश्यक थे। तो एलोपैथी ट्रीटमेंट में मेरे को कंटिन्यू मतलब लेना पड़ता था। और चूँकि मुझे आज मतलब 4 दिन हो चुके यहाँ पर, और एलोपैथी की एक भी टैबलेट मैंने लिया नहीं है। और यहाँ का जो खान पान है और सुबह का जो योगा है, प्राणायाम है, उसी से ही जो अद्भुत लाभ हुआ है कि कल ही में मेरा ब्लड टेस्ट हुआ जिसमें मेरा हीमोग्लोबिन 14 निकला है। तो यहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत ही सुहाना है, एकदम स्वर्ग जैसा वातावरण लगता है। और खान पान भी एकदम बिल्कुल जो आवश्यक चाहिए व्यक्ति के बॉडी को, उसी हिसाब से मतलब यहाँ खान पान दिया जाता है, जिसके कारण ही आधी जो बीमारियाँ है उसी से ही ठीक हो जाती है। और मैं मतलब लोगों को यही संदेश देना चाहता हूँ कि योग प्राणायाम डेली अवश्य करें। और ये बाबा जी का कार्यक्रम जो आस्था चैनल पे आता है और जो इंडिया टीवी चैनल पे 8 बजे आता है, उसे देखकर ही मैं प्रोत्साहित हुआ था। और जिसके कारण मैं और मेरी मिसेस और मेरी बालिका, हम तीनों के तीनों हम यहाँ पर आए हैं। ओम